हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नमस्कार, कैसे हो? आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडिया से इंतहाई अफसोसनाक खबर से आगाह करने वाले हैं। अभी जिसने भी मेरी वीडियो चोरी की, मैं पहले बता रहा हूँ, उसकी खैर नहीं होगी। इस वक्त तुमने भी की है। दोस्तों, इंडिया से इंतहाई अफसोसनाक खबर से आगाह करने वाले हैं। इंडिया की एक और टिकटॉक स्टार अब इस दुनिया में नहीं रही। अगर सोशल मीडिया पर और यूट्यूब पर देखा जाए तो हज़ारों न्यूज़, हज़ारों वीडियो बन चुकी हैं, लेकिन अभी तक उनकी तस्दीक नहीं हुई कि वह अब इस दुनिया में जिंदा है या क्या हो चुका है। सब कुछ बताता हूँ अगली वीडियो में। आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। अल्लाह।